तो जिनको खांसी है, कफ है, यदि आप अमरूद के पत्ते को उबाल करके काढ़ा बना करके पीते हैं तो खांसी के लिए बहुत ही उपयुक्त है। तो जिनको खांसी है, कफ है, तो अमरूद के पत्तों को उबाल करके काढ़ा बना करके पीजिए। और विशेष करके जिनको इंडाइजेशन है वो लोग भी यदि अमरूद का काढ़ा बना करके पीते हैं, विशेष करके जिनको संग्रहणी या अतिसार है, उन सब लोगों के लिए भी अमरूद के पत्तियों का या अमरूद के पेड़ के छाल और पत्ती थोड़ा सा उसमें आधा ग्राम लगभग सौंठ मिला देना चाहिए। का काढ़ा बना करके पीते हैं तो संग्रहणी और अतिसार के रोगियों के लिए, तो इससे आपका जो लीवर है, आपकी जो संग्रहणी या जो अतिसार की परेशानी है, उसके लिए यह बहुत ही लाभकारी है। और इतना ही नहीं, इसका प्रयोग हमने सुना क्योंकि अभी हम एक वर्ल्ड हर्बल इंसाइक्लोपीडिया तैयार कर रहे हैं। पूरी दुनिया के अंदर जो पेड़ पौधे जड़ी बूटियां हैं जिनको हम औषधि के रूप में प्रयोग कर सकते हैं, उसके प्रयोग के लिए हम एक विश्व जड़ी बूटी कोष तैयार कर रहे हैं। तो उसके अंदर हमने देखा कि वेस्ट इंडीज के अंदर ये अमरूद को जो है वह ज्वर नाशक माना गया है। जो बुखार आता है तो काढ़ा भी पिलाते हैं। अमरूद को दाह नाशक माना गया है। गिलोय के साथ अमरूद के पत्ते और 1-2 पत्ती तुलसियां डाल करके काढ़ा बना करके पिए तो निश्चित रूप से वह ज्वर का शमन करता है और बहुत जल्दी, क्योंकि फीवर में प्राय लीवर डैमेज हो जाता है तो वह भी इससे जल्दी ठीक हो जाता है। तो दोनों ही चीज, बुखार को दूर करने के लिए भी और बुखार की वजह से जो आपका लीवर खराब हो गया है उसको भी ठीक करने के लिए गिलोय के साथ अमरूद के पत्ते और 1-2 पत्ती तुलसी डाल करके काढ़ा बना करके आप पिए। ये बहुत ही लाभकारी प्रयोग मैंने आपको बताया।